Manoj Agarwal. By profession, he is an engineering consultant. Manoj has overall experience of more than 18 years. He has worked with many of the biggest industrial engineering consultants in Ahmedabad. And nowadays, he is working for many prestigious projects in Gujarat and all across India. Apart from professional life, he has learned most of the things with his personal life experiences and with mystic people. He solved the problem with first principle, and that is why he loved to face challenges. His experience for his life that we cannot control this life, but we can overcome anything by knowing ourselves. He loves to sing and dance. Dancing and singing and meditation are his daily morning rituals. Inke padosi bade dukhi hain in cheezon se. He doesn't follow anyone, but as a student, he always ready to learn even from newborn baby. His favorite personality on this planet are Osho, Mystic Alok, Elon Musk, Bill Gates, and Amrish. The subconscious mind, superconscious mind, and the business developments are his favorite topics nowadays, and he spent at least 30 minutes daily learning new things. As a Unnati member, he has learned a lot from many of us, and he is thankful to all the members for their support. Welcome, Manoji, over to you. Vande Mataram Pragati family. And thank you so much, dear Amrish ji, for sharing my biography. And as usual, your good vibes convey through your voice. So let's start. I know it's a bit technical, but don't worry, we'll not go in depth of technology. So you all are aware about my company name. My company name is Brilliant Approach Private Limited. We as Brilliant Approach are engineering design company, and we are into the MEPF field. सब लोग MEPF कई बार सुन रहे होंगे, बट बहुत सारे लोगों को शायद नहीं पता होगा कि ये MEPF होता क्या है. सो विल ट्राई टू एक्सप्लेन इन लेमैन लैंग्वेज. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. M स्टैंड्स फॉर मैकेनिकल, E स्टैंड्स फॉर इलेक्ट्रिकल, P स्टैंड फॉर प्लम्बिंग, एंड F स्टैंड फॉर फायर प्रोटेक्शन सिस्टम. कोई भी बिल्डिंग हो, वेदर इट्स इंडस्ट्रियल, कमर्शियल, रेसिडेंशियल, इंस्टीट्यूशनल और एनी इंफ्रा, सब बिल्डिंग में आर्किटेक्ट बिल्डिंग डिजाइन करते हैं लाइक नियति जी, स्ट्रक्चरल कंसल्टेंट स्ट्रक्चर एंड सिविल डिजाइन करते हैं, बट क्या खाली बिल्डिंग यूज की जा सकती है? नो. बिल्डिंग यूज करने के लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, प्लम्बिंग ड्रेनेज सिस्टम चाहिए, रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम चाहिए, एयर कंडीशनिंग सिस्टम चाहिए, सिक्योरिटी चाहिए, एंड ऑफकोर्स फायर प्रोटेक्शन सिस्टम भी चाहिए. तो जो इंजीनियरिंग कंसल्टेंट ये सारी सर्विसेज डिजाइन करता है उसे ही MEPF कंसल्टेंट कहते हैं. किसी भी बिल्डिंग की कॉस्टिंग का, खासकर इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट में जहां दूसरी और बहुत सारी यूटिलिटीज होती है, मोर देन 50% से भी ज्यादा कॉस्टिंग सिर्फ MEP सर्विसेज की हो सकती है. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. तो व्हाट काइंड ऑफ प्रोजेक्ट्स वी डू? यस, वी डू ऑल काइंड ऑफ प्रोजेक्ट्स, वेदर इट्स इंफ्रास्ट्रक्चर लाइक रेसिडेंशियल, टाउनशिप, इंडस्ट्रियल प्लॉटिंग, देन कमर्शियल प्रोजेक्ट्स लाइक बिजनेस सेंटर्स, मॉल्स, होटल्स एंड हॉस्पिटल्स, institutional projects like schools, colleges, universities, auditoriums and museums, and this one is our forte, that is industrial project. We do all kind of industrial projects. Next slide please. As I mentioned, we have designed almost for all the industries, whether it's textile, automobile, pharma, power, packaging plants, engineering plants, glass or petrochemicals. And this you will come to know through our client list as well. Next slide, please. जैसा कि मैंने बताया, industrial projects are forte, और बहुत सारी utilities and process pipings and machines होती है जो specific mechanical and utility consultant ही design करते हैं. And you know, market में piping consultant आज भी बहुत limited है. And I personally have designed almost 40 to 50 industrial projects as far as industrial piping design is concerned. आप लोगों ने cooling towers, chillers, boilers, compressors, pumps ये सब सुना होगा, जैसे कि slide में show भी हो रहा है. So ये सब के system and distribution का design हम लोगों के scope में आता है. हम लोग conceptual design करते हैं पहले, then detail engineering design करते हैं,
जिसमें डिटेल ड्रॉइंग्स, बिल ऑफ क्वांटिटीज, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन एंड टेंडर आते हैं। यस, हम लोग टेंडर बनाते हैं, देन फ्लॉट करते हैं और कॉन्ट्रैक्टर को फाइनल करके प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट करवाने में उनके बिहाफ पर हेल्प करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सर्विस एरिया, दिस इज आई ऑलरेडी कवर, हम हर टाइप के प्रोजेक्ट्स करते हैं, चाहे वो टाउनशिप हो, रिसोर्ट्स हो, स्कूल हो, होटल्स हो, यूनिवर्सिटीज हो, मॉल हो या कोई भी फैक्ट्री हो। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। नाउ द क्वेश्चन इज व्हाई, व्हाई ब्रिलियंट अप्रोच। फर्स्ट थिंग, एक्सपीरियंस। हम लोगों की लीडरशिप टीम में कोई भी ऐसा पर्सन नहीं है जिसका एक्सपीरियंस 15 इयर्स से कम हो। क्यों? क्योंकि टेक्निकल डिजाइन में थ्योरी से ज्यादा एक्सपीरियंस काम में आता है। सेकेंड थिंग, टाइमलाइन। कहते हैं विदाउट टाइमलाइन गोल्स आर जस्ट ए विश, सो वी हैव ए ग्रेट ट्रैक रिकॉर्ड टू फिनिश द प्रोजेक्ट्स ऑन टाइमलाइन। वैल्यू इंजीनियरिंग, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। बहुत सारे कंसल्टेंट सिर्फ डिजाइन कर देते हैं, लेकिन हम सिर्फ डिजाइन नहीं करते बल्कि वैल्यू एड करते हैं। कैसे? ना सिर्फ डिजाइन बल्कि ऑप्टिमम डिजाइन, मीन्स बेस्ट इंजीनियरिंग सोल्यूशन विद मोस्ट इकोनॉमिकल वे। मैनेजमेंट, इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट में सिचुएशन हो या डिजाइन, अगर आपको मैनेज करना नहीं आता तो पूरे प्रोजेक्ट की बैंड बच सकती है। और अगर आप कभी मुझसे आर2 भी करेंगे तो वी विल एक्सप्लेन इन डिटेल्स दैट हाउ गुड वी आर इनटू द मैनेजमेंट। नेक्स्ट इज कोऑर्डिनेशन। बहुत इंपॉर्टेंट है कि सारी सर्विसेज आपस में कोऑर्डिनेट हो, और मोस्टली हर प्रोजेक्ट में एक कोऑर्डिनेशन एजेंसी तक होती है। हम लोगों के साथ खास बात यह है कि हम लोगों का इंटरनल कोऑर्डिनेशन इज जस्ट ऑसम। ये कुछ चीजें मैंने शेयर करनी चाहिए जो हमारी कंपनी को मार्केट में दूसरों से अलग करती है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। जैसे कि मैंने बताया कि हाउ वर्सेटाइल प्रोजेक्ट्स वी हैव डन, एंड हियर आर फ्यू ऑफ आवर रेप्यूटेड क्लाइंट लिस्ट फॉर योर रेफरेंस। इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट में वी जस्ट गोट अनदर 2 केमिकल इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स इंक्लूडिंग दीज लाइक ITC, वाघ बकरी, टोरेंट पावर, टोयो इंक, बसंत मसाला एंड पॉलीप्लास्टिक इंडस्ट्रीज। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यूनिवर्सिटीज और स्कूल्स की बात करें तो एशियाज बिगेस्ट प्रोजेक्ट वी आर डूइंग दैट इज नालंदा यूनिवर्सिटी इन बिहार विद द वेरी वेल नोन मिस्टर BV दोषी, वर्ल्ड्स वेल रिकॉग्नाइज्ड आर्किटेक्ट हैं। नियति जी भी जानते होंगे, फॉरेन कंट्री से लोग इनके यहाँ स्टडी करने के लिए आते हैं, उनके साथ हम लोग प्रोजेक्ट कर रहे हैं। वी हैव डन अनंत नेशनल यूनिवर्सिटीज, कर्णावती यूनिवर्सिटी, चिरीपाल, शांति एशियाटिक स्कूल एंड मैनी मोर। देन क्लिनिक्स एंड ऑफिसेज आर ऑल्सो डिजाइन्ड बाय अस। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। These are few industrial projects, 5-star hotels. Next slide, please. And yes, but last but not least, we do luxurious bungalows as well. Few of the famous bungalow in Gujarat and all over are here in client list. Next slide, please. Next, please. This is 3D and BIM services. I'm not going into the depth because काफी technical हो जाएगा. Next slide, please. So we are based in Ahmedabad. But as few members know that I belongs to Delhi, and we are planning for an office in Delhi as well. For now, we have mentioned virtual office address in Delhi as my family is living there. That's it from my end. Would love to hear any question if you have, as I have limited my presentation from 7 to 8 minutes. जहाँ तक मुझे idea है 7 to 8 minutes ही होंगे, ताकि कुछ clear ना हुआ तो clear किया जा सके. And really sorry, technical presentation थोड़ा boring हो सकता है, but आप लोगों ने बहुत शांति और इंटरेस्ट के साथ सुना, उसके लिए धन्यवाद। वंदे मातरम। नाउ क्वेश्चन प्लीज, अगर हमारे पास टाइम है तो। मोदी, व्हाट इज BIM? BIM? BIM बेसिकली बिल्डिंग इंफॉर्मेशन मॉडलिंग होता है। अभी मैंने क्यों इसका टेक्निकल में डिस्कशन नहीं किया था कि इंडिया में अभी भी लोग कन्वेंशनल मेथड पे है, बट अगर आप इंडिया के बाहर जाएंगे तो पूरी की पूरी बिल्डिंग का डिजाइन पहले 3D सॉफ्टवेयर में हो जाता है, जिससे हमें पहले से पता चल जाता है कि कौन सी सर्विस कहां पर क्लैश करने वाली। नियति जी को काफी आइडिया होगा, या जो इंजीनियरिंग फील्ड से बिलोंग करते हैं। तो दिस इज समथिंग जो बहुत कम कंसल्टेंट है, मतलब 1-2% कंसल्टेंट होंगे जो इंजीनियरिंग डिजाइन के साथ BIM सर्विस भी इंटीग्रेट करते हैं। एंड आई एम प्राउड टू से दैट वी आर कैपेबल इनफ। हम लोग 7 लोगों की टीम खाली BIM के लिए है। तो BIM इज बिल्डिंग इंफॉर्मेशन मॉडलिंग बेसिकली। Any other question? एक चीज मैं बताना चाहूंगा कि बहुत बार R2B नहीं हो पा रही है, थोड़ा